वीडियो को ऊपर मत कीजिए। अल्लाह के प्यारे बंदे, शैतान नहीं चाहता कि आप ये दुआ पढ़ें। वो आपको रोकने की हर मुमकिन कोशिश करेगा। अगर पढ़ भी लेंगे तो शेयर नहीं करने देगा। लेकिन याद रखिए, रसूलुल्लाह ने फरमाया, उस रब्बे जुल जलाल की कसम जिसके कब्जे में मेरी जान है, जब बंदा अल्लाह को इस नाम से पुकारता है तो अल्लाह फौरन जवाब देता है और उसकी हाजत पूरी कर देता है। तो आओ मेरे साथ दिल से पढ़ो, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिअन्नी अशहदु अन्नका अंतल्लाह ला इलाहा इल्ला अंता अल अहदुस समद अल्लज़ी लम यलिद वलम यूलद वलम यकुन लहु कुफुवन अहद। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि किसी की दुआ कबूल हो जाए